अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सब व्यूवर और मेरे सब्सक्राइबर। आज मैं आपको अपने कबूतरों की लड़ाई दिखाता हूँ कि ये भी एक दूसरे के साथ फ़ाइट करते हैं। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ और आप देखेंगे कि ये दो कबूतर चीना और काला फ़ाइट कर रहे हैं। ये एक दूसरे को मारने की कोशिश कर रहे हैं कि पहले मैं अंदर जाऊँ और पहले मैं अंदर जाऊँ। तो ये दोनों के आपस में फ़ाइट हो रही है। तो देखते हैं कौन पहले हारता है और कौन जीतता है। तो आप भाई बताएं कमेंट में कौन जीतेगा। मुझे तो लगता है ये चीना हार जाएगा क्योंकि काले ने इसको दबोच लिया है और ये भागने वाला ही है। चलो खैर, वीडियो अभी बाकी है तो हम देख रहे हैं कि ये दोनों में अभी फ़ाइट जारी है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। आप इस वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। ये देखें और भी इनके साथ हो गए हैं। देखते हैं कि ये इनमें छोड़ छड़ाव करवाते हैं या नहीं। ये तो खुद लड़ने लग गए। वो देखो वो देखो वो देखो, काले की अब शामत आ चुकी है। मुझे तो लगता है काले नहीं भाग जाना है। चलो खैर, देख लेते हैं कौन भागने वाला है कौन जीतने वाला। ये बीच में कौन आ गया, ये इसने भी मार खानी थी। चलो ये भी ठीक हो गया। मुझे तो लगता है काला भागने वाला, वो भाग गया यार। ये इसकी बस हो गई। वाह चीने भाई, तूने तो बाजी मार ली। वाह, गुड हो गया। ये इसके पंख भी कटे हुए थे। ये वो इतना गुस्से वाला था कि इसने इसको मार भगाया। वाह कमाल भाईजान।